मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कब सिर्फ से बच्चों की जो मौत हुई, इस मामले में मुख्यमंत्री मोहन यादव की सख्ती के बाद मध्य प्रदेश ड्रग विभाग में बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया गया। मध्य प्रदेश सरकार ने खाद्य एवं औषधि प्रशासन और स्टेट लाइसेंसिंग अथॉरिटी के उपसंचालक शोभित कोस्टा, छिंदवाड़ा के औषधि निरीक्षक गौरव शर्मा और जबलपुर के औषधि निरीक्षक शरद कुमार जैन को निलंबित कर दिया। वहीं मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर दिनेश मौर्य को भी पद से हटा दिया गया है। यह कार्रवाई इस मद्देनजर की गई है कि अब तक 15 बच्चों को अपनी जान देखिए किस तरह से गंवानी पड़ गई है। जिंदगी देने वाली दवाइयां कितनी जहरीली थी कि इनकी डोज उन मासूम बच्चों की सांसें रोक देती है, जिनकी तस्वीरें सामने आती है और रोता बिलखता वो परिवार भी सामने आता है। जिसके बाद मुख्यमंत्री मोहन यादव ने सख्त एक्शन लिया है। कई जांच कमेटियां भी बना दी गई हैं। कानूनी प्रक्रिया का दौर भी जारी और नजर पैने तौर पर रखी जा रही है। और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव कफ सिरप की वजह से जान गंवाने वाले बच्चों के परिवारों से मिलने के लिए छिंदवाड़ा पहुंचे। सीएम ने पीड़ित परिवारों से मिलकर उन्हें भरोसा दिलाया कि इस मामले में दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव छिंदवाड़ा के परासिया में जो मृतक बच्चे हैं उन बच्चों के परिवारों से मिलने के लिए संवेदना देते हुए, और जो तमाम लोग आप देख सकते हैं यहाँ पर जो लोग हैं इन्होंने अपने बच्चे को खोया, क्योंकि बीते एक महीने में एक एक करके यहाँ पर छिंदवाड़ा जिले में जो बच्चों ने कफ सिरप की बात आई कि कफ सिरप पहले उन्होंने पिया, उसकी वजह से उनके किडनी में इन्फेक्शन हुआ और किडनी फेल होने की वजह से उन बच्चों की मौत हुई। तो इन बच्चों के लिए, बच्चों के परिवारजनों से मिलने के लिए मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव यहाँ पर छिंदवाड़ा के परासिया ब्लॉक में आए हैं। तो छिंदवाड़ा में पीड़ित परिवारों से मिलने के लिए पहुंचे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने न्यूज 18 इंडिया से संवाददाता मनोज शर्मा से खास बातचीत की है और दोषियों के खिलाफ की जा रही कार्रवाई पर पूरी जानकारी दी है। इस वक्त हमारे साथ छिंदवाड़ा में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव, जो खुद इन बच्चों को देखने के लिए, उन परिवारों को खासतौर पे संवेदना जताने के लिए आप आए थे। मुझे बड़ा दुख है कि ये घटना में बच्चों का काल के गाल में समा गए। छोटे छोटे हंसते खेलते बच्चे किसी के परिवार से भी जाते हैं, उस कष्ट को हम महसूस करते हैं। दवाई लेकर के डॉक्टर के पास जाने का मतलब बच्चा अच्छा होना। किसको मालूम था कि दवाई के अंदर की बनावट में कंपनियों द्वारा इस प्रकार की लापरवाही रखी गई। ये एक दो नहीं, लगभग हमारी जानकारी में तो जैसे 19 तारीख को जानकारी हमने तुरंत सैंपल बुलवाए और 19 अलग अलग प्रकार के सैंपल में से 3 दवाइयों के सैंपल फेल हुए हैं। हमने भारत सरकार को भी सूचित किया और तमिलनाडु सरकार, जहाँ से ये मूल प्रोडक्ट बनकर आया था कफ सिरप का, वहाँ इस पर कार्रवाई वहाँ भी की गई और कंपनी के सारे प्रोडक्ट बैन किए गए। सर, आप सख्ती के लिए जाने जाते हैं कि आपका यह है कि अगर ये गलती हुई है तो इस गलती में सज़ा मिलेगी। किसको? जो संबंधित पक्ष है, जो सजा करता है, लापरवाही करता है, अपने ड्यूटी के प्रति नज़रअंदाजी करता है, तो उसके खिलाफ तो निश्चित रूप से सरकार अगर चलाना है तो सरकार की भावना सहयोगी की जरूर हो सकती है, लेकिन सुशासन की भी होना चाहिए और सुशासन में दक्षता अत्यंत आवश्यक है। हमारी सरकार सजगता के लिए भी जानी जाती है और दक्षता के लिए भी जानी जाती है। अभी क्या कार्रवाई की सर? मतलब ये सख्ती कहाँ दिखे हमको? हमने ड्रग कंट्रोलर को हटाया, डिप्टी ड्रग कंट्रोलर को भी सस्पेंड के लिए बताया है, कुछ इंस्पेक्टर ऑफ से लगाकर कई लोगों पे कार्रवाई की है। जिन डॉक्टर ने इलाज किया उन पे भी केस बनाया, जिनकी दुकान से या बाकी चीज़ों को बिक्री हुई है उस सब पे भी हमने कार्रवाई की है। अर्थात कार्रवाई के पक्ष में तेरा मेरा न देखते हुए जो जहाँ जिस प्रकार से लापरवाही बरती गई वहाँ कार्रवाई भी कर रहा है, जहाँ समझाइश देना वहाँ समझाइश भी दे रहे हैं और जिन फैक्ट्रियों ने लापरवाही की उनको सीज भी कर रहे हैं। सर, मतलब एक महीने करीब 40 दिन से ये सिलसिला चल रहा है, मतलब कभी दोबारा ऐसा हो ही ना, मतलब डॉक्टर मोहन यादव इस बात को इंश्योर कर रहे हैं कि कभी दोबारा ऐसी घटना मध्य प्रदेश में नहीं होगी, इसलिए एक ऐसी कमेटी जो कोई आगे जांच करे और चीज़ों को ऐसा इंश्योर करे कि अब ना हो कभी। बिल्कुल यही सही बात है कि हमारे द्वारा केवल इस प्रकार की घटना नहीं, इतना बड़ा प्रशासन चलाते हैं, सरकार चलाते हैं, तो स्वाभाविक रूप से उन सारे अंगों के अंदर एक फंक्शनिंग होती है, काम करने के तरीके होते हैं और काम करने के तरीके में जहाँ सजगता से काम करते हैं वहाँ पीठ थपथपाते हैं, आगे बढ़ाते हैं, लेकिन लापरवाही होती है तो उसको बर्दाश्त नहीं करते।